फरहीन, टाइपिंग स्पीड कैसे चेक करें? पहले आपको गूगल पे जाना है। ओके। उसके बाद में आपको यहाँ पे टाइपिंग प्रैक्टिस ऐसे सर्च करना है। फर्स्ट लिंक ही ओपन होगी यहाँ पे, टाइपिंग प्रैक्टिस, उस पर टैप करना है। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड में 3rd नंबर पे ऑप्शन दिखेगा टाइपिंग टेस्ट, उसे ओपन करना है और अभी आपको आपकी टाइपिंग स्टार्ट करनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरी स्पीड है, यहाँ पे आप मेरी स्पीड 22.67 BPM बता रही है और एक्यूरेसी है 94.92%।